आज हमारी कविता का नाम है चिड़िया माँ। चिड़िया माँ ने फोन उठाया, झट बच्चों को फोन मिलाया। अन्न का दाना मिला नहीं, दूर बहुत में निकल गई। छतरी घर पर भूल गई, बारिश झमझम तेज हुई। बस पकड़कर झट पहुंचूंगी, देर बिल्कुल नहीं करूंगी, देर बिल्कुल नहीं करूंगी। धन्यवाद।